क्या हुआ मिट्टू को? क्या हुआ? आज होती नहीं दी मेरी गुड़िया को। जीजू ने खाना नहीं दिया। क्या हुआ? होती खा लो चलो। है मिट्टी कुकू। क्या हुआ? आई लव यू। मिट्टू के एक्सप्रेशन मिनटों में चेंज होते हैं। कभी गुस्से में कैसे देख रहे हैं फोन। मिट्टी कुकू। मैं छोटा सा बाबू। मैं छोटा सा बेटू। मिट्टू बेटी। मिट्टू बेटा। मिट्टू बेटी। मिट्टू बेटा। मिट्टू बेटी। मिट्टू बेबी। मिट्टू। मिट्टू बेबी। क्या हुआ मिट्टू? क्या हुआ मेरे कुकू को? क्या हुआ? क्या हुआ मिट्टू? ऐसे बोल दो, मेरी प्यारी मम्मा, मेरी अच्छी मम्मा। इधर से इधर आ गया। मेरे प्यारे पापा, मेरे प्यारे अपना मन होता है तभी बोलता है पागल। मेरे प्यारे पापा, मेरे अच्छे पापा। पापा को फोन करूँ क्या? पापा को फोन करूँ? तू बदमाशी कर रहा है? हैं? फोन करूँ पापा को? रुक जा, मैं फोन कर रही हूँ पापा को। रुक जा, रुक। करूँ पापा को फोन? रुक जा, मैं पापा को फोन कर रही हूँ। रुक। पापा, पापा, मिट्टू बदमाशी कर रहा है। मेरी शिकायत करेगा पहले। रुक जा। हेलो, हेलो, हाँ पापा। हेलो पापा। हेलो, हेलो, हाँ पापा। मिट्टू है ना, मिट्टू बहुत बदमाशी कर रहा है। हाँ, मिट्टू ने ना दीदी को, मिट्टू ने हेलो पापा, मिट्टू ने ना दीदी को कट्टू कर लिया। हाँ, और है ना मम्मी को भी कट्टू किए है मिट्टू ने। हाँ, ये पापा से शिकायत कर रहा है कि मेरे को रोटी नहीं दी है। नहीं पापा, इसने रोटी खाई नहीं। मैंने दी थी रोटी इसको। इसको रोटी खानी नहीं है। इसको तो है ना, इसको तो चॉकलेट खानी है। और हाँ पापा, मिट्टू को रोटी नहीं खानी। हाँ, मिट्टू तो बोलता है कि अभी तो बोलता है रोटी नहीं खानी। रोटी तो फिर कहता है रोटी देते हैं तो रोटी नहीं खाता है। इसको चाहिए बिस्किट, इसको चाहिए अच्छी अच्छी मिठाइयाँ। हाँ, मीठा खाना है इसको
रोटी खाई नहीं, खुद रोटी खाता नहीं है, फिर बोलता है रोटी नहीं दी, रोटी नहीं दी, रोटी नहीं दी। पागल है मिट्टू, मिट्टू अच्छा नहीं है, अच्छा नहीं है मिट्टू। मिट्टू डांस करके दिखा दो, मिट्टू डांस करके दिखाओ। देखो थोड़े थोड़े पंख अपने फैलाएगा मिट्टू। इधर से कैप्चर करना मम्मी। मिट्टू डांस करके दिखा दो। ये देखो कौन है कौन है कौन है कौन है कौन है, ये देखो। मम्मी गाना सुनाओ ना, एक मिट्टू डांस करेगा। खाना नहीं दिया मिट्टू को? हाँ, जीजी ने खाना नहीं दिया। होती नहीं दी गुड़िया को, मैं गुड़िया को होती नहीं दी। अच्छी जीजी नहीं है। हाँ, होती नहीं देती है मैं गुड़िया को, खाना नहीं खिलाती है, दही रोटी नहीं खिलाती है मिट्टू को। किसी को पैरोट के लिए जानने के लिए अगर कोई वीडियो चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताना।